Okay, good morning to all of you. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Okay, so we were doing this part of the chapter where we are going to discuss surface tension. Very, very important phenomena in physics, particularly in liquids. To write a question, all of you. Explain the phenomena of, please write down. Explain the phenomena of surface tension. Explain the phenomena of surface tension on the basis of molecular theory. On the basis of molecular theory. All right. Understand, I have drawn a diagram. Understand what exactly this diagram is. I am going to ask. Randomly, kisi student ko bolunga ki bata, maine kya bataya tha. So just listen to me carefully and you have to immediately unmute. Suno. Ek container liya. Ek container ke andar koi liquid. Any liquid. All right. Any liquid we have taken. All right. Vaishnavi, itna bol. Vaishnavi, say this sir, much what I said. Ek container tha, usme liquid tha, kaun sa bhi liquid tha, any liquid. Very good, very good. Bas aise mere ko bolna hai. Main question puchunga, answer dena hai aapko. Then you know, we are considering three molecules of this liquid. Molecule A, molecule B, molecule C. Kitne molecules? Three molecules. Molecule A ka hai, well within the container. Andar hai molecule. Pura ka pura molecule ka andar hai. So that sphere of influence pura ka pura uska liquid ke andar aata hai. Molecule B is near the surface. Chota sa part of the sphere of the influence bahar jata hai. Baki pura part andar aata hai. Aur molecule C exactly on the surface. So adha sphere andar aur adha sphere bahar. I am going to explain. I am going to ask. Isliye dhyan se suno. I straight away say explain me this. So everybody has to answer. Those who are asked must answer. Three molecule A, molecule A, molecule B, molecule C. Molecule A is such that entire sphere of influence is well within the container. Molecule B is such that part of the sphere of the influence is outside. And molecule C is such that half of the sphere is inside, half of the sphere is outside. Okay, ye mujhe bataya gaya. Om Mistry. One molecule is completely inside and half two is out completely half outside and half inside. And molecule B ka bhi half inside, half outside. What about molecule B? Yes, sir. Aadha andar aur aadha bahar hai. Yes, sir. Molecule C ka bhi aadha andar aadha bahar. Molecule B और C में क्या फर्क है ओम ओम molecule B और C में क्या फर्क है बोल अरे molecule B का छोटा सा पार्ट बाहर है और molecule C का आधा पार्ट बाहर आधा पार्ट अंदर है देखो ना देखो इस क्लियर नहीं दिख रहा है इज दिस क्लियर टू एवरीवन ओके अब है ना Let us understand the working. What is the difference happening between A, B, and C? Answer, you know, this molecule is being attracted from all sides. Molecule A ko hai ra sab taraf se usko attraction milta hai. Sab taraf se usko khichai ho rahi hai. You know, agar kisi ko hai ra sab taraf se equal khichai ho jaye, to what will happen? Net force acting on that molecule will be zero. अगर आपको सब तरफ से equal है, तो आपके ऊपर कुछ unbalanced force होना चाहिए. एक ज्यादा, एक कम. तब जाके आप इधर उधर जाएंगे. Right. So here, molecule A is because it is its entire sphere of influence is inside. It will be equally attracted from all the sides, and therefore net force acting on the molecule A will be zero.
कंसिडर मॉलिक्यूल बी. मॉलिक्यूल बी में क्या होता है मालूम है? देखो ये इसको अट्रैक्ट यहाँ पे बैलेंस करते हैं, यहाँ पे बैलेंस नहीं हो पा रहा है. यू नो आधा स्पीयर अंदर, आधा स्पीयर, आधा नहीं छोटा सा स्पीयर बाहर है. तो ये साइड क्या है ना, जैसे इधर डाउनवर्ड फोर्स तो 10 न्यूटन है, तो यहाँ पे 6-7 न्यूटन है. तो अनबैलेंस फोर्स विल बी इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. दिस स्फीयर बी का ऑल फोर्सेस आर नॉट बैलेंसिंग. देयर इज अ नेट रिजल्टेंट अनबैलेंस फोर्स इन डाउनवर्ड डायरेक्शन. अनबैलेंस फोर्स इज देयर इन डाउनवर्ड डायरेक्शन फॉर मॉलिक्यूल बी. और मॉलिक्यूल सी में तो क्या हो रहा है मालूम है? ये फोर्स है तो इसके ऊपर वाला फोर्स ही नहीं है क्योंकि हवा में है. ये फोर्स है, ये फोर्स है, ये फोर्स है, ये फोर्स है. यू नो देयरफॉर मॉलिक्यूल सी एक्सपीरियंस मैक्सिमम अनबैलेंस्ड फोर्स इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. अब मैं पूछने वाला हूं, आई एम गोइंग टू आस्क यू, बी केयरफुल. Molecule A, since entire sphere of influence is inside the liquid, therefore this molecule A is attracted equally from all the sides, and therefore net force acting on the molecule A will be zero. Molecule B, in this case, since part of the sphere of influence is outside, therefore it experiences a resultant unbalanced force in the downward direction. Unbalanced force in downward direction. Molecule C has downward force, but it does not have any upward force. In fact, therefore, molecule C experiences maximum resultant unbalanced force in the downward direction. Itna mujhe batayega. Marge, बोल सर, रिपीट वंस अगेन. नो इट विल नॉट बी हैपनिंग, सॉरी. क्वेश्चन पूछने पर रिपीट वंस अगेन नेवर आई विल अलाउ. एवरीबडी विल स्टार्ट डूइंग दैट. जैसे ही क्वेश्चन पूछेगा बोलेगा रिपीट करो. किधर का किधर ध्यान? I don't like. Roshni, बोल. Roshni. Molecule A lie inside the liquid due to which it experiences net force from all the side. On the other hand, a part of a molecule B lie on the upper surface of the liquid due to which it experiences unbalanced force. And molecule Unbalanced force in which direction? Downward direction. That is right. And molecule C? Half of the part lie up of the liquid and half of the part lie in the liquid due to which it experiences the downward force. Unbalanced maximum downward force. Maximum word is very important. Very good. Maaz, I will not allow this. Jaise question pucho bolo wapas repeat karo tab main bolunga. That means you are not giving attention. नेक्स्ट क्वेश्चन वापस तुमको आएगा, ध्यान से सुनते जाओ. ओके, सो नाउ यू नो ये मॉलिक्यूल तीनों की कहानी हो गई. इसका मतलब हम लोग क्या बोल सकते हैं कि दोज मॉलिक्यूल्स विच आर इन द मॉलिक्यूलर रेंज, एक्सपीरियंस अनबैलेंस फोर्स. एक्सपीरियंस व्हाट? अनबैलेंस फोर्स. एंड दिस फोर्स बीइंग मैक्सिमम फॉर द surface molecules. All right, therefore these molecules have a tendency to go to the interior of the liquid. Abhi unbalanced for niche ja raha hai, so obviously liquid will try to go down, liquid will start going down, but in reality aisa hota nahi hai. Ek bar fir se from this ABC ka expansion we can say that all the liquid molecules inside near the surface which are within the range of the molecule experiences unbalanced force in the downward direction. Isko own words mein bol sakte ho. Maa jitna bol. Sir, all the liquid in the molecules experiences unbalanced force in the downward direction.
हाँ एक वर्ड क्या भूल गया मालूम है, विद इन द रेंज, क्योंकि ये यहाँ के मॉलिक्यूल नहीं, खाली रेंज के मॉलिक्यूल एक्सपीरियंसेस अनबैलेंस फोर्स इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. ऑलराइट, देयरफॉर व्हाट लिक्विड डज, योर लिक्विड ट्राइज टू हैव मिनिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स. एक्चुअली लिक्विड के मॉलिक्यूल जाते तो नहीं अंदर, मतलब कुछ तो नेचर प्रिवेंट करता है कुछ ना कुछ करके. देयरफॉर व्हाट एग्जैक्टली हैपेंस, यू नो, लिक्विड ट्राइज टू हैव मिनिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एट द सर्फेस, एंड इन दिस अटेम्प्ट इट टेंड्स टू कॉन्ट्रैक्ट, but it cannot contract beyond a certain limit and therefore it remains under tension which is called surface tension. ye line hai na barabar clear nahi hoti hai student ko, bolte sir nahi samjhe, main batata hu aapko. suppose ye ek liquid surface hai, a liquid surface hai, you know, it will sare molecules iske niche jana chahte hai, aise aise aise, lekin jaate nahi hai, jaate nahi hai. what happens, you know, इस लिक्विड मॉलिक्यूल को ऐसे खींच के रखते हो हम लोग, ऐसे खींच ले हम लोग, तो यू नो ऐसे खींच लिया इसको इस डायरेक्शन में ऐसे, देन व्हाट विल हैपन, दे विल नॉट बी एबल टू गो इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. तो एवरी लिक्विड सरफेस एक्ट्स लाइक अ स्ट्रेच इलास्टिक मेम्ब्रेन, जैसे वो होता है ना बलून, बलून को अगर फोड़ देवे और फिर बाद में जो रबर बचता है उसको खींचो तो कैसा लगता है, दैट इज कॉल्ड स्ट्रेच इलास्टिक मेम्ब्रेन. हाँ लिक्विड सर्फेस उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती है, लिक्विड इट बिहेव लाइक अ स्ट्रेच इलास्टिक मेम्ब्रेन, ऐसा हो जाता है. एंड एक और बात बताता हूँ, इन दिस सर्फेस इट ट्राइज टू हैव मिनिमम सर्फेस एरिया एट द सर्फेस, कम से कम सर्फेस एरिया करने के लिए अपने आप को प्लेन कर लेती है. मैं बताता हूँ आपको, फिर भी इसका एरिया मिनिमम सर्फेस प्लेन है, ये लिक्विड है इसका सर्फेस प्लेन है, या फिर भी इसका एरिया मिनिमम या इसका एरिया मिनिमम, सबसे कम एरिया कौन सा है इन तीनों में, सबसे कम सरफेस एरिया जिसमें प्लेन का या कॉन्वेक्स या कॉनकेव, व्हिच इज द लीस्ट सरफेस एरिया तीनों में, सरफेस एरिया है ना, इसको समझ लो ऐसे बोला, सरफेस एरिया सबसे कम किधर है, प्लेन में है कि इसमें है कि इसमें, प्लेन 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 में लीस्ट, क्योंकि कर्व करेंगे तो एरिया बढ़ ही जाएगा, इससे भी कम करेंगे तो भी एरिया बढ़ जाएगा. ऑलराइट, सो दिस लिक्विड ट्राइज टू हैव मिनिमम सरफेस एरिया सो एज टू हैव मिनिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एट द सरफेस, एंड इन दिस अटेम्प्ट इट टेंड्स टू कॉन्ट्रैक्ट, इट कैन नॉट कॉन्ट्रैक्ट बियॉन्ड अ सर्टेन लिमिट, हेंस इट रिमेन्स अंडर टेंशन व्हिच इज कॉल्ड सरफेस टेंशन. अब सुनो एक और बात, यू नो स्फीयर हो या रेक्टेंगुलर या क्यूब हो या रेक्टेंगुलर सॉलिड हो या कोई भी दूसरा शेप बोले दो किसी भी चीज का थ्री डायमेंशनल, बट इट इज फाउंड फॉर अ गिवन वॉल्यूम, फॉर अ गिवन वॉल्यूम, फॉर अ गिवन वॉल्यूम स्फीयर हैज द स्मॉलेस्ट सरफेस एरिया, स्फीयर इज द स्मॉलेस्ट सरफेस एरिया. और इसीलिए है ना जो जब अपने रेन ड्रॉप्स होते हैं ना वो स्फेरिकल हो जाते हैं, बिकॉज दे ट्राइज टू हैव मिनिमम सरफेस एरिया, मिनिमम सरफेस एरिया इज पॉसिबल ओनली इफ इट्स अ स्फीयर, एंड देयरफॉर जो ये है क्या बोलते हैं रेन ड्रॉप्स आर स्फेरिकल इन नेचर. ये लाइन मैंने लिखी है अपने नोट्स में, फॉर अ गिवन वॉल्यूम स्फीयर हैज द स्मॉलेस्ट सर्फेस एरिया, फॉर अ गिवन वॉल्यूम स्फीयर का सर्फेस एरिया सबसे कम होता है, इसलिए दीज आर रेन ड्रॉप्स आर स्फेरिकल इन नेचर. ऑलराइट, तो आई वुड लाइक यू समबडी, अच्छा इसीलिए एक और बात बताता हूँ, बोलते सर हमको आप कितना भी बोलो हमको तो लगता नहीं कि लिक्विड की सरफेस पे इट एक्ट्स लाइक बलून का, आपने बोला ना सर कि स्ट्रेच इलास्टिक मेम्ब्रेन, सर ऐसा तो दिखता नहीं हमको, ऐसा सर हम लोगों ने कभी देखा नहीं कि लिक्विड सर्फेस इज एक्टिंग लाइक अ स्ट्रेच्ड इलास्टिक मेम्ब्रेन, सर ये तो हमको समझ में नहीं आया, आप कुछ ना कुछ एग्जांपल दो जिससे हमको पता चले. इज दिस राइट और रॉन्ग, ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है कि नहीं अस्का, अस्का yes, आता है ना, तो ये मैं आपको बताता हूँ एक छोटे से एग्जांपल से जो कि हम लोग डेली लाइफ में देखते हैं, नेशनल जियोग्राफिक चैनल पे देखा ही होगा हम सब ने. ये सपोज लिक्विड सर्फेस है और मैं बोल रहा हूँ लिक्विड सरफेस एक्ट्स लाइक अ स्ट्रेच इलास्टिक मेम्ब्रेन, एकदम खींची हुई सरफेस लगती है. अब इस पे अगर आपने वाटर स्पाइडर को वॉक करते हुए देखा होगा तो वाटर स्पाइडर जहां पे वो खड़ा रहता है ना तो वहां पे डिंपल बन जाती है, ऐसे पानी के अंदर डिंपल बन जाती है,
और जैसे ही वो पांव उठा के नई जगह पे रखता है तो उस जगह का फ्लैट हो जाता है और नई जगह पे डिंपल बन जाती है अच्छी, और इसी के लिए चल पाते हैं। तो आप बोलेंगे सर इससे मतलब क्या है इसका, इससे इलास्टिक मेम्ब्रेन का मतलब क्या है, मैं आपको समझाता हूँ। आपने फुग्गा, फुग्गा यानी बलून, उसको तोड़ दिया और उसको ऐसे खींच के रखा, और कोई स्टूडेंट अगर उंगली मारता है यहाँ पे, उंगली डालते यहाँ पे नहीं जाएगी, ये हो जाता है ऐसा, और फिर उंगली हटा तो वापस से सीधा हो जाता है, फिर नई जगह पे उंगली डाले तो वहां पे नया हो जाता है, उसी तरह से यहाँ पे हो रहा है। तो बलून की मेम्ब्रेन वेरी वेरी स्ट्रांग, बट इसकी मेम्ब्रेन स्ट्रांग इतनी स्ट्रांग नहीं होती है कि हम लोग भी चल पाए, इतनी स्ट्रांग नहीं होती है, वो ध्यान रखना। सो दैट इज व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड, एवरी लिक्विड सरफेस behaves like a stretched elastic membrane. All right, it behaves like a stretched elastic membrane. फिर भी ये स्टूडेंट बोलते हैं नहीं सर आप है ना, आपको हमको आपको ऐसा कुछ एक्सपेरिमेंट बताओ जिसमें हमको लगे कि वो जैसे लिक्विड सरफेस है ना उसके दोनों साइड से खींच रहे हैं, ऐसा सरफोर्स है उसके ऊपर, आप बोल रहे ना सर उसको खींच के रखते हैं दोनों बाजू से, तो ऐसा हमको लिक्विड सरफेस में ऐसा होता है हमको दिखता नहीं है सर। आप कोई और एग्जांपल दो जिससे हमको पता चले कि लिक्विड सरफेस पे ऐसे खिंचाई हो रही है, उसकी खिंचाई हो रही है, देयर इज अ पुल ऑन एवरी लिक्विड सरफेस। लेट अस अंडरस्टैंड, छोटा एक्सपेरिमेंट मैं करूंगा उससे आपको पता चल जाएगा। ये मिटा दो, आपको समझ में आया है ये तीन मॉलिक्यूल का, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक्सप्लेन द फिनोमेना ऑफ सरफेस टेंशन ऑन द बेसिस ऑफ मॉलिक्यूलर थ्योरी, बहुत इंपॉर्टेंट है। All right, इसको ध्यान में रखना। ओके नाउ लेट अस अंडरस्टैंड, इसको मिटा रहा हूं मैं। ओके अंडरस्टैंड अंडरस्टैंड द सिचुएशन, देखो इसमें क्या हो रहा है, इसमें आपको क्या करना मालूम है, एक रिंग लेनी है, रिंग यानी अपनी चूड़ी होती है ना, लड़कियां चूड़ी पहनती है वैसे, एक छोटी सी रिंग लेनी, उस रिंग के ऊपर दो पॉइंट ए और बी, ऐसे पॉइंट ए और बी सिलेक्ट किया हमने, लिखना नहीं है रिंग पे, लिखना नहीं है, और एक छोटी स्ट्रिंग, एक छोटी स्ट्रिंग है डोरी रस्सी, ये छोटा सा धागा, मतलब एक धागा लेके उसको यहाँ पे अटैच कर दो, सच दैट लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग is greater than the length of the cord AB. जो स्ट्रिंग की लंबाई है यहां से यहां तक सब लोग 5 सेंटीमीटर है, तो 7 सेंटीमीटर लंबा धागा थोड़ा बड़ा वाला, ऑलराइट, विद दिस डिप इट इन अ सोप सॉल्यूशन, इसको ट्यून सोप सॉल्यूशन में डिप कर दो, डिप करके ऐसे निकालो बाहर, तो यू नो थिन फिल्म ऑफ सोप विल बी फॉर्म, इसके ऊपर एक थिन फिल्म ऑफ सोप बन जाएगी, ऐसी थिन फिल्म ऑफ सोप बन जाएगी। आप बोलेंगे सर इससे क्या पता चला, इससे क्या पता चला कि देयर इज सरफेस टेंशन, टेंशन ऑन द सरफेस, मैं आपको बता दूं यहां पे ये जो अपना स्प्रिंग है वो शेपलेस की किसी भी डायरेक्शन में पड़ा होगा, ऐसे पड़ा होगा जो किसी डायरेक्शन में कुछ भी हो रहा होगा, अब यहाँ पे क्या हो रहा है, क्यों सरफेस टेंशन यहाँ पे ऐसा इसलिए पड़ा है कि इसको अगर यहाँ से खींच रहे तो इधर भी खींच रहा है, इधर खींच रहा है तो इधर भी खींच रहा है, you know forces are balancing on the string, forces are balancing, there is a surface tension but because it is equally from all the sides therefore we can't see this phenomena. फिर हम लोग क्या करते हैं, एक needle लेते हैं, सुई, गरम गरम सुई लेके जो छोटा पार्ट है ना उसको टिक टच करते हैं, छोटे पार्ट को टच करते हैं जिससे उस पार्ट का रिंग ये धागा है ना इसके इस पार्ट का सो फिल्म को ब्रेक कर देते हैं हम लोग, सो फिल्म को ब्रेक कर रहे हैं, इमीडिएटली टू आवर सरप्राइज, और ये जैसे ही इसको ब्रेक करते हैं तो हमको पता चलता है कि ये जो ये ऐसी हो जाती है, ये जो अपने स्प्रिंग है वो ऐसे हो जाती है, दैट मीन्स वी कैन से, दैट मीन्स वी कैन से ये रही सेल्फ सोप फिल्म, दैट मींस वी कैन से दैट देयर इज टेंशन ऑन द सरफेस, ऐसा है ऐसा है,
ये रहा here as a tension on the surface. So this is called phenomenon of surface tension. Can you see this is being pulled from each and every side? So yeah, this shows that there is force on each liquid surface in both the direction. Matlab agar main general baat karu, ye general baat karu ko ye liquid surface hai aur ye imaginary line hai. Ye liquid surface hai, top surface. Aur iske upar maine imaginary line li. So there is a force. There is a force on each and every length of the, this particular force is nothing but force due to surface tension. Force due to surface tension. ये जो force है ना ये imaginary line कहीं भी हो सकती है. ये मैंने ऐसे लिए कोई बोले नहीं सर मैं तो है ना ऐसे लूँगा. अगर ऐसे लोगे तो force will be ऐसे. ऐसे होगा force. Force होगा ऐसन. ऐसन वैसन ये ऐसा force. तो कोई बोले ना सर डिफाइन सरफेस टेंशन. पहले तो सरफेस टेंशन का सिंबल होता है कैपिटल डी. ऑलराइट एंड इट इज नॉट फोर्स्ड क्योंकि एवरी यूनिट लेंथ इवन स्मॉलेस्ट लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग इज एक्सपीरियंसिंग दिस फोर्स. इसलिए इसको बोलते हैं फोर्स पर यूनिट लेंथ. सरफेस टेंशन इज नथिंग बट व्हाट फोर्स पर यूनिट लेंथ. तो सरफेस टेंशन इज डिफाइंड एज force per unit length of an imaginary line. ये line है ना ये कहीं भी हो सकती है. Of an imaginary drawn on the free surface of a liquid. Drawn on the free surface of a liquid. Drawn on the free surface of a liquid in any direction. In any किसी भी direction में free surface पे. And this force acts perpendicular to the line. Perpendicular to the. In fact, मैं आपको definition बोलूँ खाली इतना लिखना exam में. It is defined as force per unit length on the liquid surface. बस मैंने definition बहुत बड़ी दी है उतना नहीं लिखना है. तो force per unit length देखेगा ना exam here will give you marks. So what will be unit of it? SI unit होगी. बोलो anybody can tell me SI unit? Formula देख के. Anyone? Newton per meter. That's lovely answer. Or CGS mein? Dyne per centimeter. That's lovely answer, Afif. Very good answer. Or maine dimension nikalna to pehle force ke badle maam, ma a ke badle l upon t square ho sab aapko pata hai. How to get the dimension? Okay. तो ये है. अब मैं खाली एक ही बात पूछूंगा. Define surface tension. तो आपको आंसर खाली इतना देना है. Surface tension is defined as force per unit length. All right? मुझे ये आंसर देगी प्रिशा शेट्टी. Define surface tension. Yes, sir. It is defined as force per unit length. That's it. Lovely answer. Very good answer, Prisha. I appreciate. Okay. मुझे हुसैन दागीना वाला दोनों यूनिट बताएगा सरफेस टेंशन की. हुसैन दागीना वाला. यस सर, द एसआई यूनिट इज न्यूटन पर मीटर एंड द सीजीएस यूनिट इज डाइन पर सेंटीमीटर. दैट्स राइट, दैट्स राइट. तो ये हो गई ये इंट्रोडक्शन ऑफ सरफेस टेंशन. ओके, अब इसके बाद ये सब मैंने नोट्स दिया हुआ है. व्हाट आई वांट यू नो एवरीवन, कल भी बहुत काफी बच्चों ने मेरे को भेजा है अपना होमवर्क करके मेरे व्हाट्सएप पे भेजा है. आई फील वेरी हैप्पी व्हेन स्टूडेंट्स सेंड इट. Draw good diagrams and don't copy. Please don't copy. Copy करना यानी waste of time करना. आप उसको लिखो बंद करके अपने own words में लिखो. फिर वापस थोड़ा पर भले पांच पांच line prepare करो. Write in your own words. Write in your own words. Make that habit. Please. तो ही फायदा नहीं है copy करने के लिए. क्या कुछ मतलब नहीं है. मेरे को ये नहीं कराना है कोई. Copy करा के काम नहीं कराना है. Total waste of time होता है copy करना. ओके, इसके बाद यू नो वी अंडरस्टैंड रिलेशन बिटवीन. हाँ, ऐसा एक क्वेश्चन, एक काम करो. तो आपने क्वेश्चन लिखा था ना पहला, उसके बाद में वो जगह छोड़ो एबीसी मॉलिक्यूल की और उसके बाद में को व्हाई अ वाटर स्पाइडर सो दैट यू नो यू विल कंप्लीट द होमवर्क. राइट डाउन व्हाई एवरीबडी आई सी ऑन द वीडियो शुड स्टार्ट राइटिंग, नॉट लुक एट द टीवी. लुक एट द कैमरा.
Why? Water spider walks on the water surface. फिर जगह छोड़ो अराउंड 6-7 लाइन फिर लिखो. Describe an experiment. Describe an experiment to illustrate. Describe an experiment to illustrate illustrate phenomena of surface tension. Phenomena of surface tension. Illustrate phenomena of surface tension. और फिर जगह छोड़ो, वो जो दो रिंग ऐसे बने थे ना उतनी जगह छोड़ो. ये जगह इसलिए छोड़ा रहा हूं सो दैट यू विल कम टू नो कि मुझे होमवर्क करना है. जगह छोड़ने के बाद लिखो define surface tension and state its units and dimensions. State its units and dimensions. फिर अगला क्वेश्चन लिखो, लास्ट क्वेश्चन, देन वी विल स्टार्ट द एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस. ऐसा लिखो, डिराइव रिलेशन बिटवीन सरफेस एनर्जी एंड सरफेस टेंशन. Every one of you must complete the homework and submit it to me. All right. Now, all of you draw a diagram along with me. Is question ka diagram draw karo mere saath mein. Movable side.
Okay, all of you copied the diagram? इसका जो डेरिवेशन है इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है और इसका फॉर्मूला काफी यूजफुल है, बहुत जगह हम लोग यूज करने वाले इस फॉर्मूले को. ओके सुनो ध्यान से, सभी ने कॉपी कर दिया होगा तो सुनो क्या है ये डायग्राम. क्या है पहले आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द डायग्राम, आई एम गोइंग टू आस्क व्हाट द डायग्राम इज. जिसका भी नाम लूंगा वो मेरे को बोलेगा हाँ सर मैं बता रहा हूँ, और कोई मुझे ये नहीं बोलेगा रिपीट. क्वेश्चन पूछते ही बोलेगा रिपीट, दैट मींस यू आर जस्ट डूइंग टाइम पास. अब सुनो, हमने एक रेक्टेंगुलर वायर ले ली राइट ऑफ लेंथ एल, हाँ इसकी लंबाई एल ऑफ लेंथ एल, इन विच साइड सीडी इज मूवेबल, मतलब इसको स्लाइड कर सकते हैं, इधर पास में ले सकते हैं, दूर ले जा सकते हैं, ये वाला ऐसी तरह एक अरेंजमेंट है. Rectangular wireframe ABCD whose side CD is movable and CD is of length chota L. Length chota L. Is this clear? I would like to ask Aska. Itna bol. Aska. So we took a rectangular wire with length L and it has a movable slide. Okay, चलेगा चलेगा, इतना अच्छा नहीं है लेकिन बोला तुमने, बहुत अच्छा है वो. ओके नाउ हम लोग क्या करते हैं, इसको वी डिप इट इन अ सोप सॉल्यूशन, धीरे से इसको डिप कर देते सोप सॉल्यूशन में और हौले से इसको उठा लेते हैं, तो क्या होगा मालूम है, एक सोप फिल्म बनेगी यहाँ पे एबीसीडी में, यहाँ पे सोप फिल्म बनेगी, पतली सी सोप फिल्म बनेगी, पतली सी यानी उसकी थिकनेस तो है, thickness is बहुत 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 small but thickness तो है, right? Now what will happen ना, इसके ऊपर force degree surface tension act करेगा सिर्फ इस side, उस side क्यों नहीं करेगा, कोई बताएगा मुझे, सिर्फ इस side क्यों कर रहा है, उधर क्यों नहीं कर रहा है, उधर वो बाजू, anybody who can say from the diagram itself, यहाँ पे force degree surface tension Yeah. So the soap film is not present on that side. That is right. Very very easy answer. Because soap film is not present, sir. How will the force come over there? So it is common sense. Okay. So therefore, what will happen? This force due to surface tension will try to pull CD towards AB. उसको बोलेगा चल भाई. AB की ओर चल. Therefore, you will have to apply an external force to keep it in equilibrium. To keep it in equilibrium. एकदम force लगाना पड़ेगा, नहीं तो चल ही जाएगी उधर. Alright, force लगा दिया. अब यहाँ पे कितना फोर्स लगा है, let us understand. What is surface tension का formula? F upon L. यहाँ पे बहुत important line है. ये बहुत important line ध्यान से सुनो. Since soap film is finite thickness, right? And therefore total length in contact of the soap film with the wire CD will be 2L, not L. देखो अगर मैं सीडी को यहां से देखूं, ये सपोज सी है और ये डी, हाई पावर माइक्रोस्कोप में देखा मैंने इसको, ये सी ये रहा, डी ये रहा, और ये जो लाल वाली फिल्म है दैट इज सिर्फ सोप फिल्म, बहुत पतली थी ना, ये लाल वाला दिखाया ना मैंने, ये लाल वाली सोप फिल्म, फिल्म भी वन थी, ये लेंथ एल ऊपर, ये एल नीचे, ये टी, ये टी, तो व्हाट इज द टोटल लेंथ इन कॉन्टेक्ट, एल प्लस टी प्लस एल प्लस टी, but t is very small can be neglected, therefore l plus l will be 2l. This is very important and therefore surface tension ka formula kya hoga in this case, f upon 2l, twice the length, length jo bhi hai uska double karna padega kyunki it has got finite thickness, therefore there will be two lengths, upar aur niche dono ka length add karna, and therefore what is force equal to, therefore force will be equal to t into 2l. Now what we do, you know, suno dhyan se, bahut interesting hai. Now we pull the CD towards away from the AB by a very very small elemental distance dx, chote se distance dx usko move kare t aise karke. To mujhe ek baat batao, force hai aur displacement hai dono hue to kya hua, kaun si quantity ho gayi, anyone, force ne thoda displacement work, that's right. Aur mujhe ek baat batao, ये ज्यादा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है कि छोटा सा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, एकदम नन्ना सा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है कि बहुत बड़ा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है,
small display. ना सर, देखो वर्क भी बड़ा होगा या छोटा होगा? वर्क भी बहुत बड़ा होगा या वर्क बहुत छोटा सा वर्क होगा? लेस वर्क. लेस वर्क. लेस वर्क विल बी डब्ल्यू और डीडब्ल्यू? डीडब्ल्यू बोलेंगे या डब्ल्यू बोलेंगे छोटे से काम को? इट विल बी डीडब्ल्यू और डब्ल्यू. छोटा कोई भी होता है ना तो डीडब्ल्यू लिखते हैं, तो ध्यान रखना. सो दिस स्मॉल वर्क विल बी डीडब्ल्यू. देखो व्हाट इज डीडब्ल्यू इक्वल टू? Force into displacement. But force is what? T into 2L. T into 2L into dx. But this 2L into dx. 2L into dx. This 2L into dx is nothing but increase in surface area. So this work then is called as surface energy. This work done is called as surface energy. Now, कोई बोले नहीं सर मुझे तो total work done चाहिए. Anybody remembers? अगर छोटी चीज मालूम है तो क्या करने का जो पूरा मिल जाता है? That particular integration. That's right. That's right. Integration. So if I integrate both the sides, what will I get? Integration of dW equal to integration of P into dA 0 to W or either A1 to A2. स्टार्टिंग में एरिया ए वन था, बाद में एरिया ए टू हो गया. तो दिस वर्क डन इज डब्ल्यू. अभी इंटीग्रेशन आप सीखेंगे तो मालूम पड़ जाएगा इक्वल टू ए टू दैट इज डब्ल्यू इक्वल टू टी इनटू ए टू माइनस वन. दिस इज द फॉर्मूला फॉर वर्क डन और सरफेस एनर्जी. दिस इज डब्ल्यू इज द दिस फॉर्मूला इज वेरी इंपॉर्टेंट गेट यू टू लर्न बाय हार्ट. बहुत सारे प्रॉब्लम हम लोग इससे सॉल्व करेंगे. डब्ल्यू इक्वल टू टी टू माइनस टी वन Derive an expression between surface tension and surface tension. That's right. देखो मुझे ऐसा